योगेश मियाँ, बहुत गलत हो गया हमारे साथ में। क्या गलत हो गया? तुमको नहीं पता क्या? हमारे ओखला के खोखला, खोखला? अरे खोखला विधायक जी, हमारे अमानतुल्लाह खां अच्छा। और जनता की हिफाजत का वादा करके और खुद जनाना सलवार सूट पहन के भाग गए। टेंशन मत ले, पकड़ा जाएगा। अब नहीं पकड़ में आ रहे, पंजाब भाग गए होंगे। अरे पंजाब नहीं, उसकी लास्ट लोकेशन मुरादाबाद में है। मुरादाबाद? हाँ। ये बाबा वाला? हाँ। भाई जिंदगी जिंदाबाद। योगेश मियाँ, तो हमें 200 रुपये उधार दे दो। क्यों? अरे उत्तर प्रदेश में गाड़ी कभी भी पलट जाती है, कफन का इंतजाम करेंगे।